Psalm 9. Prayer and thanksgiving for the Lord's righteous judgments, to the chief musician, to the tune of Death of the Son, a psalm of David. ज़बूर 9। अदलो इंसाफ के लिए खुदा की शुक्रगुजारी, मेरे मुगन्नी के लिए मौत लुबैन के सुर पर दाऊद का मज़मूर। I will praise you, O Lord, with my whole heart. I will tell you of all your marvelous works. मैं अपने पूरे दिल से खुदावंद की शुक्रगुजारी करूँगा। मैं तेरे सब अजीब कामों का बयान करूँगा। I will be glad and rejoice in you. I will sing praise to your name, O Most High. मैं तुझ में खुशी मनाऊँगा और मसरूर हूँगा। आए हक ताला मैं तेरी सिताइश करूँगा। When my enemies turn back, they shall fall and perish at your presence. जब मेरे दुश्मन पीछे हटते हैं तो तेरी हजूरी के सबब से लग़ज़िश खाते और हलाक हो जाते हैं। For you have maintained my right and my cause. You sat on the throne judging in righteousness. क्योंकि तूने मेरे हक़ की और मेरे मामला की ताईद की है। तूने तख्त पर बैठ कर सदाकत से इंसाफ किया। You have rebuked the nations. You have destroyed the wicked. You have blotted out their name forever and ever. तूने कौमों को झिड़का, तूने शरीरों को हलाक किया है, तूने उनका नाम अब्दुल-आबाद के लिए मिटा डाला है। O enemy, destructions are finished forever, and you have destroyed cities, even their memory has perished. दुश्मन तमाम हुए, वो हमेशा के लिए बर्बाद हो गए, और जिन शहरों को तूने ढा दिया, उनकी यादगार तक मिट गई। But the Lord shall endure forever. He has prepared his throne for judgment. लेकिन खुदावंद अबद तक तख्त नशीन है, उसने इंसाफ के लिए अपना तख्त तैयार किया है। He shall judge the world in righteousness, and he shall administer judgment for the peoples in uprightness. और वही सदाकत से जहान की अदालत करेगा, वो रास्ती से कौमों का इंसाफ करेगा। The Lord also will be a refuge for the oppressed, a refuge in times of trouble. खुदावंद मजलूमों के लिए ऊंचा बुर्ज होगा, मुसीबत के अय्याम में ऊंचा बुर्ज। And those who know your name will put their trust in you, for you, Lord, have not forsaken those who seek you. और वो जो तेरा नाम जानते हैं तुझ पर तवक्कुल करेंगे, क्योंकि आए खुदावंद तूने अपने तालिबों को तर्क नहीं किया है। Sing praises to the Lord, who dwells in Zion. Declare his deeds among the people. खुदावंद की सिताइश करो जो सयून में रहता है, लोगों के दरमियान उसके कामों को बयान करो। When he avenges blood, he remembers them. He does not forget the cry of the humble. क्योंकि खून की पुरसिश करने वाला उनको याद रखता है, वो गरीबों की फरियाद को नहीं भूलता है। Have mercy on me, O Lord. Consider my trouble from those who hate me, you who lift me up from the gates of death. ऐ खुदावंद मुझ पर रहम कर, तू जो मौत के फाटकों से मुझे उठाता है, मेरे उस दुख को देख जो मेरे नफरत करने वालों की तरफ से है। That I may tell of all your praise in the gates of the daughter of Zion, I will rejoice in your salvation. ताकि मैं तेरी कामिल सिताइश का इजहार करूं, सयून की बेटी के फाटकों पर मैं तेरी नजात से शादमान। The nations have sunk down in the pit which they made, in the net which they hid, their own foot is caught. कौमें खुद उस घड़े में गिरी हैं जिसे उन्होंने खोदा था, जो जाल उन्होंने लगाया था उसमें उन्हीं का पाँव फंसा। The Lord is known by the judgment he executes. The wicked is snared in the works of his own hands. Meditation. खुदावंद की शोहरत फैल गई, उसने इंसाफ किया है, शरीर अपने ही हाथ के कामों में फंस गया है। The wicked shall be turned into hell, and all the nations that forget God. शरीर पाताल में जाएंगे, यानी वो सब कौमें
जो खुदा को भूल जाती हैं। फॉर द नीडी शैल नॉट ऑलवेज बी फॉरगॉटन, द एक्सपेक्टेशन ऑफ द पुअर शैल नॉट पेरिश फॉर एवर, क्योंकि मस्कीन सदा भूले बिसरे ना रहेंगे, न गरीबों की उम्मीद हमेशा के लिए टूटेगी। अराइज ओ लॉर्ड, डू नॉट लेट मैन प्रिवेल, लेट द नेशंस बी जज्ड इन योर साइट। उठ आए खुदावंद, इंसान गालिब न होने पाए, कौमों की अदालत तेरे हजूर हो। पुट दैम इन फियर ओ लॉर्ड, दैट द नेशंस में नो देमसेल्फ टू बी बट मैन। आए खुदावंद, उनको खौफ दिला, कौमें अपने आप को बशर ही जाने।